आप इस बंदे को देखना है, इसने तो अपने रूम में ही समुद्र बना दिया। लास्ट तक देखना है वीडियो। एक हो जाता है 3D पेंटिंग। ये तो कमाल का आर्टिस्ट है भाई। ओ ये मछली भी पूरी रियलिस्टिक लग रहा है। ये इसका रूम नहीं है, समुद्र है। क्या कमाल का आर्ट है भाई। आपको कैसा लगा ये 3D पेंट? जल्दी से लाइक करो और कमेंट करो। ये वीडियो अच्छा लगा तो सब्सक्राइब करो।